इस वीडियो में आपको नहीं कैसे आपने Redmi Note 14AC 5G में कैसे आप इसमें आप लो साउंड प्रॉब्लम को कैसे सोल्व कर सकते हैं। जैसे मेरे पास ईयरफोन है, इसमें कम आ रहा है, इसमें ज़्यादा आ रहा है, तो कैसे दोनों को इक्वल करना है वो भी आपको बताने वाला। तो जैसे यहाँ पे सिंपली सेटिंग्स वाला एप्लीकेशन को ओपन कीजिएगा। नीचे आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा आपको और एडिशनल सेटिंग्स, तो एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक कीजिएगा और एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद नीचे आइए और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा आपको एक्सेसिबिलिटी, तो एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक कीजिएगा। अब एक्सेसिबिलिटी पे जैसे ही क्लिक किया तो सिंपली हेयरिंग करने का ऑप्शन आएगा, तो हेयरिंग पे क्लिक कीजिए और मोनो ऑडियो दिख रहा है तो मोनो ऑडियो को इनेबल कीजिएगा। अब मोनो ऑडियो को इनेबल किया तो यहाँ पे क्या होगा कि आपका ऑडियो यहाँ पे लेफ्ट या फिर राइट ज़्यादा या फिर कम रहेगा, तो यहाँ पे लेफ्ट एंड राइट रहेगा, तो सिंपली क्या कर देंगे कि आपको यहाँ पे 0 कर देंगे, जिससे क्या होगा कि आपका जो कम या फिर ज़्यादा साउंड आ रहा है वो प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा और ऑन रहेगा तो इसे डिसेबल कर देंगे, तो इससे यहाँ पे लो प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अच्छी लगी वीडियो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा।